इस वीडियो में आपको हर किस्म की खांसी का घरेलू इलाज बताया जाएगा, चाहे बलगम वाली हो या किसी भी हो। इंशाल्लाह आपको ठीक हो जाएगा। खांसी की वजूहात: नज़ला ज़ुकाम, हलक की सूजन, सांस का मसला, फेफड़ों का वरम, मुंह की खुश्की, दमा, तंबाकू नोशी या साइनस की प्रॉब्लम। घरेलू इलाज की तरफ चलते हैं। सबसे पहला तरीका जो है वो है आपको अदरक का रस और शहद। अगर आपको बलगम वाली खांसी की शिकायत है तो शहद में अदरक पीस कर मिक्स करके चाट लें। इससे आपको खांसी की शिकायत दूर हो जाएगी। नींबू का रस और शहद: 1 चम्मच नींबू का रस और 1 चम्मच शहद 1 कप नीम गर्म पानी में मिलाकर पीने से खांसी में काफ़ी हद तक सुकून मिलता है और बार बार करते रहने से खांसी ख़त्म भी हो सकती है। कच्चा अमरूद: अगर आपको खांसी बंद नहीं हो रही तो आप एक कच्चा अमरूद लें और उसे आग पर सेक लें, फिर उस पर नमक लगाकर खा लें। इससे आपकी खांसी ख़त्म हो जाएगी। खमीर खसखस और मिश्री दोनों बराबर वज़न करके पीस लें और दिन में 2-3 मरतबा इसको इस्तेमाल करें। इससे ना सिर्फ आपकी खांसी कम होगी बल्कि गले की खुश्क रगों को भी फ़ायदा देगी। मुनक्का और शक्कर: खांसी कैसी भी हो, कितनी ही पुरानी हो, मुनक्का और शक्कर के इस्तेमाल से ख़त्म हो जाती है। मुनक्का को चबाकर खा लें और शक्कर को मुंह में रखकर चूसते रहें और हमेशा के लिए खांसी से निजात पाएं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।